تقریب کے اختتام پر احمد شاہ مسعود نے اپنی سرکاری گاڑی میں مولانا فدا الرحمن درخواستی کو بٹھایا اور سرکاری گارڈ سے کہا کہ وہ انہیں اپنے ساتھ ہوٹل تک چھوڑ کر آئے۔ یہ گاڑی ڈاکٹر نجیب اللہ کے زیر استعمال رہی ہے۔ مولانا درخواستی کو جب یہ بات معلوم ہوئی تو وہ سارا راستہ نامالودہ آنکھوں کے ساتھ سبحان اللہ کا ورد کرتے رہے۔ احمد شاہ مسعود نے اپنے تقریباً 5 گھنٹے کے خطاب میں ان تمام سوالات کا جائزہ لیا جو ان کے بارے میں مغرب و مشرق کا میڈیا مسلسل اٹھا رہا ہے، اور سچی بات یہ ہے کہ ہم لوگ جو سوالات کی ایک لمبی قطار ذہنوں میں سجائے اس محفل میں گئے تھے، جب اس نوجوان کا خطاب مکمل ہونے پر ہم نے اپنے سوالات کا ترکش دیکھا تو اس میں کوئی تیر بھی قابل استعمال نہیں رہ گیا تھا۔ وزیر دفاع اور عبوری حکومت کے روح رواں انجینئر احمد شاہ مسعود نے کہا کہ اسلامی نظام کا نفاذ اور ایک مکمل اسلامی حکومت کا قیام دنیا کے ہر مسلمان کی خواہش ہے، اور ہمارے جہاد کا مقصد بھی صرف اور صرف یہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جہاد افغانستان کے دوران انہیں جن علاقوں میں کنٹرول حاصل ہوا ان میں باقاعدہ اسلامی حکومتیں قائم کی گئیں اور شرعی احکام نافذ کیے گئے۔ ان کا اصول یہ رہا ہے کہ معاملات کے فیصلے قرآن و سنت کے ماہر علماء کریں، اور انہوں نے ہر معاملے میں علماء سے ہمیشہ رہنمائی حاصل کی ہے، حتیٰ کہ کسی قیدی کی رہائی کا فیصلہ بھی انہوں نے خود نہیں کیا بلکہ علماء کے فیصلوں پر عمل کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جب روسی فوجیں افغانستان سے چلی گئیں تو انہوں نے کہا تھا کہ ابھی کابل تک حکومت حاصل کرنے کے لیے 2-2.5 برس لگیں گے، اور گزشتہ سال انہوں نے یہ کہہ دیا کہ اب نجیب حکومت بے بس ہو چکی ہے اور موسم گرما شروع ہونے کے بعد ہماری پیش قدمی ہوگی، تو اس کے لیے ہتھیار ڈالنے کے سوا کوئی راستہ باقی نہیں رہ جائے گا۔ دونوں مواقع پر ان کی بات پر یقین نہیں کیا گیا، لیکن عملاً وہی ہوا جو انہوں نے کہا تھا۔ پھر جب ہماری فوجی فتح کے آثار نظر آنے لگے تو مغربی طاقتوں نے ریشہ دوانیاں شروع کر دیں اور سیاسی حل کی تجویز سامنے آئی۔ ہم نے اسے مسترد کر دیا اور کہا جو کام ہم نے جہاد کے ذریعے شروع کیا تھا اسے جہاد کے ذریعے ہی مکمل کریں گے، کیونکہ مجھے یقین تھا کہ اسی سال ہماری کامیابی یقینی ہے اور موسم گرما کے شروع ہوتے ہی کابل ہمارے سامنے ہتھیار ڈال دے گا۔ مجھے 3 دفعہ مخلوط حکومت بنانے اور شریک اقتدار ہونے کی پیشکش کی گئی جو میں نے مسترد کر دی۔ پھر مغربی طاقتوں کی یہ سیاہکاریاں اس حد تک بڑھ گئیں کہ انہوں نے مجاہدین کی بعض جماعتوں کو اقوام متحدہ کے فارمولے کے مطابق نام نہاد غیر جانبدار حکومت کے لیے نام دینے پر آمادہ کر لیا، اور بعض نے نام دے بھی دیے۔ ہم نے قائدین سے کہا کہ آپ ایسا نہ کریں، ہم کابل کو فتح کریں گے اور کوئی سیاسی حل قبول نہیں کریں گے۔ ان حالات میں شمال کے مرکز مزار شریف میں سرکاری فوجوں میں باہمی اختلاف پیدا ہوا تو ہم نے اس سے فائدہ اٹھانے کی حکمت عملی اختیار کی تاکہ کابل کی طرف پیش قدمی کی صورت میں ہماری توجہ اس طرف سے ہٹائی نہ جا سکے۔ چنانچہ ہم نے سرکاری فوجوں کے باہمی جھگڑے سے فائدہ اٹھایا، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں ہمیں کامیابی ہوئی اور مزار شریف پر ہمارا کنٹرول ہو گیا۔ احمد شاہ مسعود نے کہا کہ پھر ہم نے کابل کی طرف پیش قدمی کی، اور یہ بات بتانا ضروری ہے کہ ہم نے کابل کی طرف پیش قدمی سے پہلے جناب گلبدین حکمتیار کی طرف نمائندے بھیجے اور ان سے کہا کہ آپ آئیں تاکہ ہم مل کر کابل پر حملہ کریں۔ وہ نمائندے آج بھی موجود ہیں جو اس بات کی گواہی دیں گے، اور جناب حکمتیار بھی انکار نہیں کریں گے کہ ہم نے انہیں کابل پر مشترکہ حملے کی دعوت دی جو انہوں نے قبول نہیں کی۔ چنانچہ میں نے اکیلے کابل پر چڑھائی کا فیصلہ کیا، اور 2 طرف سے آگے بڑھتے ہوئے ہم چاریکار اور بگرام کے مقام پر کابل کے دروازے پر آ کر بیٹھ گئے۔ یہاں سے کابل میں داخل ہونا ہمارے لیے مشکل نہیں تھا، لیکن میں نے پشاور میں بیٹھے ہوئے قائدین سے کہا کہ آپ حضرات اجتماعی حکومت تشکیل دیں تاکہ ہم سب مل کر کابل میں داخل ہوں۔ چنانچہ میں 10 روز تک چاریکار میں انتظار میں بیٹھا رہا، اور جب تک پشاور میں عبوری حکومت کا فیصلہ نہیں ہو گیا اس وقت تک اپنا ایک آدمی بھی کابل کی طرف روانہ نہیں کیا۔ احمد شاہ مسعود نے کہا کہ اس دوران کابل انتظامیہ کی طرف سے وزیر خارجہ عبد الوکیل میرے پاس چاریکار میں آئے اور کہا کہ میں ان کے ساتھ اقتدار میں شریک ہو جاؤں۔ میں نے یہ پیشکش مسترد کر دی اور کہا کہ میں آپ کو 2 دن کی مہلت دیتا ہوں کہ آپ مجاہدین کے سامنے ہتھیار ڈال دیں۔ چنانچہ صرف 1 دن کے بعد عبد الوکیل دوبارہ آئے اور 3 دفعہ ہاتھ اٹھا کر کہا کہ ہم ہتھیار ڈالتے ہیں، ہم ہتھیار ڈالتے ہیں، ہم ہتھیار ڈالتے ہیں۔ میں اس موقع پر بھی کابل میں داخل ہو کر اپنی حکومت کا اعلان کر سکتا تھا، لیکن میں نے ایسا نہیں کیا۔ میرا رخ پشاور کی طرف تھا، میں وہاں کے فیصلے کا منتظر تھا اور اجتماعی قیادت کے انتظار میں تھا۔ چنانچہ جب حضرت صبغت اللہ مجددی کی سربراہی میں عبوری حکومت کا فیصلہ ہوا تو قائدین کے حکم پر میں نے کابل کو جناب حکمت یار کے حملہ آوروں سے خالی کرایا اور اقتدار اجتماعی قیادت کے حوالے ہو گیا۔ لوگ آج یہ کہتے ہیں کہ ہم نے کمیونسٹوں کے ساتھ اقتدار میں شراکت کر لی ہے۔ میں پوچھتا ہوں کہ وہ شراکت کدھر ہے؟ کابل میں حضرت صاحب کی حکومت ہے جو مجاہدین پر مشتمل ہے، تمام صوبوں میں مجاہدین کی حکومتیں ہیں۔
आप खुद तलाश करें, आपको वो शराकत कहीं नजर आती है? उन्होंने कहा कि ये कहा जाता है कि ये शिमाल और जुनूब की जंग है या पश्तू और फारसी का झगड़ा है। अगर ऐसा होता तो मैं काबुल में तनहा दाखिल होता और किसी को करीब ना आने देता, लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया इसलिए कि ये ना इलाके की जंग थी और ना जबान की, ये तो इस्लाम की जंग थी और जिहाद था जो कुफ्र के खात्मे और इस्लाम के निफाज के लिए बेपनाह कुर्बानियों के साथ मंजिल तक पहुंचा। इसीलिए मैंने इज्तमाई क्यादत की बात की, जिसका नतीजा ये है कि आज इज्तमाई क्यादत आपके सामने काबुल में मौजूद है और मैं भी इसका एक हिस्सा हूँ। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले कमेंट सेक्शन में हमें अपनी आरा से जरूर आगाह कीजिएगा कि आपको हमारी ये सीरीज कैसी लग रही है। आइंदा आने वाली इकसाद से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकॉन को जरूर क्लिक कर लें। शुक्रिया। उन्होंने कहा कि दोस्तम मलेशिया की बात की जाती है, आपने खुद काबुल में घूम फिर कर देख लिया है कि दोस्तम मलेशिया कहाँ कहाँ है। मैं इनकार नहीं करता कि दोस्तम मलेशिया काबुल में मौजूद है, लेकिन इसकी तादाद पूरे काबुल में 2500 से ज्यादा नहीं है और इसकी अलग कोई कमान नहीं है। वो हमारी कमान में है और हमारी मर्जी के खिलाफ कुछ नहीं कर सकती। इसे भी काबुल से निकाला जा सकता है, लेकिन मैं हिकमत अमली से काम लेने का कायल हूँ। फिर मैं किसी को ये कहने का मौका नहीं देना चाहता कि देखा, हमने मलेशिया को काबुल से निकलवा दिया। सिर्फ इतनी बात है, वरना दोस्तम मलेशिया यहाँ काबुल में हमारे लिए सिरे से कोई मसला नहीं है। जनाब अहमद शाह मसूद ने पाकिस्तान के उलमा का जिहाद में पुश्त पनाही करने और मुबारकबाद देने के लिए काबुल तशरीफ लाने पर शुक्रिया अदा किया। इस मौके पर मौलाना फिदाउर रहमान दरखास्ती ने जमीयत उलमाए इस्लाम पाकिस्तान और हरकतुल जिहादुल इस्लामी की तरफ से जनाब अहमद शाह मसूद को पाकिस्तान के दौरे की दावत दी, जो उन्होंने शुक्रिया के साथ कबूल कर ली और कहा कि हालात बेहतर होने पर वो पाकिस्तान के अवाम और उलमा का शुक्रिया अदा करने के लिए पाकिस्तान का दौरा करेंगे। उन्होंने कहा कि मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि हमारी जंग सिर्फ और सिर्फ इस्लाम के लिए थी और हम अफगानिस्तान को एक सही इस्लामी नजरियाती रियासत बनाने का हदफ हासिल करेंगे। हमने ये जंग इलाके या जबान के नाम पर नहीं लड़ी और मैं कसम खाकर कहता हूँ कि अगर ये जंग शिमाल जनूब की होती या पश्तो फारसी की होती तो मैं एक दिन के लिए भी इस जंग में शरीक ना होता। उन्होंने कहा कि मैंने हमेशा उलमा का एहतराम किया है और उनके फैसलों को तरजीह दी है, बल्कि आखिरी मरहले में जब पिशावर में इज्तमाई हुकूमत के क्याम के सिलसिले में मुत्तफ़िका फैसले में मुसलसल ताखीर हो रही थी तो मैंने फैसला कर लिया था कि कायदीन मुत्तफ़िका हुकूमत कायम ना कर सके तो मैं कमांडरों और उलमा का इजलास तलब करके उनसे कहूँगा कि वो मुश्तरका हुकूमत तश्कील दें और मेरे साथ काबुल चलकर इक्तदार संभाल लें, लेकिन अल्लाह ताला का फजल हुआ कि कायदीन मुत्तफिक हो गए और काबुल में उबूरी हुकूमत ने इक्तदार संभाल लिया। जनाब अहमद शाह मसूद ने कश्मीर, फलस्तीन और बर्मा के मुसलमानों का जिक्र भी किया और कहा कि हमें अपने मजलूम भाई याद हैं और मैं काबुल में वजीर दिफा बनकर बैठने से इन मजलूम भाइयों के साथ मिलकर जिहाद में शरीक होने को तरजीह देता हूँ, लेकिन अभी हमारी मुश्किलात हैं। हम अपने मसाइल पर काबू पा लें तो इन भाइयों के साथ भी जरूर शरीक होंगे। हमारे जज्बात और दुआएं इनके साथ हैं और हालात साजगार होने पर हमारी मदद और तआवुन भी उनके साथ होगा। 3 जून को काफिले का वापसी का प्रोग्राम था, लेकिन हमें अपना दौरा कुछ तिशना सा महसूस हो रहा था। हम जनाब हिकमत यार से नहीं मिल सके थे, प्रोफेसर अब्दुल रब रसूल असियाफ से हमारी मुलाकात नहीं हो सकी थी, जनाब बुरहानुद्दीन रब्बानी से भी मुलाकात न कर सके थे और मर्द मुजाहिद मौलाना जलालुद्दीन हकानी की जियारत भी अभी बाकी थी। इसलिए मौलाना फिदाउर रहमान दरखास्ती, मौलाना नूर मोहम्मद अफवाना, मौलाना सादतुल्ला खान, हाजी अमीर नवाज खान एडवोकेट, हाजी गुलाम अली और राकिमुल हरूफ ने मजीद 2 रोज वहाँ क्याम करने का फैसला किया, जबकि बाकी काफिला वापस रवाना हो गया। लेकिन बदकिस्मती से प्रोफेसर सियाफ की इत्तेहाद इस्लामी के साथ ईरान नवाज शिया ग्रुप हिजब वहदत की झड़पें शिद्दत इख्तियार कर गईं। शहर में चलना फिरना मुश्किल हो गया और कायदीन से राबिते ना हो सके, बल्कि हमें ये बताया गया कि इन हालात में इन कायदीन से मुलाकातों के लिए आपको मजीद चंद रोज तक रुकना पड़ेगा। जबकि ज्यादा दिनों के लिए क्याम हमारे लिए मुश्किल था, इसलिए इन कायदीन से मुलाकातों के लिए दोबारा काबुल आने का इरादा करके तिशनगी का एहसास बाकी रखते हुए 4 जून को सुबह 7 बजे काबुल से रवाना होकर शाम 7 बजे पिशावर वापस पहुँच गए। पाकिस्तान के बारे में अमरीकी अजाइम, वजीर आजम पाकिस्तान के नाम खुला खत। अबू उमर जाहिद अर राशिदी कहते हैं और महनामा शरिया गुजरावाला मई 1993 में लिखते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बगिरामी खिदमत जनाब बल्ख शेर मजारी साहिब, वजीर आजम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। मिजाज गिरामी, गुजारिश है कि रोजनामा जंग लाहौर
30 अप्रैल 1993 में शाये शुदा आन जनाब के एक बयान के हवाले से चंद गुजारिशात आपकी खिदमत में पेश करना अपने दीनी और कौमी जिम्मेदारी समझता हूँ। उम्मीद है कि आन जनाब इन पर ठंडे दिलो दिमाग के साथ गौर फरमाएंगे। आपने इस बयान में पाकिस्तान को दहशतगर्द रियासत करार देने की अमरीकी धमकी पर तबसरा करते हुए इरशाद फरमाया है कि हमारी हुकूमत कोशिश कर रही है कि अमरीका के इस तासुर का इजाला किया जाए। इस मकसद के लिए आप देख रहे हैं कि पिशावर में गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्की बाशिंदों को निकाला जा रहा है। इससे ये बात पूरी तरह वाज़ह हो गई है कि पिशावर में सालहा साल से मुकीम अरब मुजाहिदों की अचानक गिरफ्तारियां, हवालात में उन पर मुबैना तशद्दुद और उन्हें जबरन पाकिस्तान से निकालने की हालिया कार्रवाई का असल मकसद अमरीका की खुशनुदी हासिल करना है। और इससे कबल रोजनामा पाकिस्तान लाहौर की 29 अप्रैल 1993 की अशात में ये खबर शाये हो चुकी है कि पिशावर में मुकीम अरब मुजाहिदीन के खिलाफ कार्रवाई के लिए उनकी फहरिस्तें हुकूमत पाकिस्तान को अमरीकी सिफारतखाने की तरफ से फराहम की गई हैं। पिशावर में मुकीम इन अरब मुजाहिदीन के बारे में जिन्हें आपने गैर कानूनी तौर पर मुकीम का खिताब दिया है, आपकी खिदमत में मुतल्लिका इदारों की तरफ से यकीनन कुछ फाइलें पेश की गई होंगी जो ब्यूरोक्रेसी की रिवायात के मुताबिक यक तरफा और मखसूस तासुरात पर मबनी होंगी। इसलिए ये ज़रूरी महसूस होता है कि आपको तस्वीर के दूसरे रुख से भी आगाह किया जाए ताकि इस मामले में आ जनाब किसी गलत फहमी का शिकार ना हो। जनाब वज़ीर आज़म, ये अरब बाशिंदे 2-4 हफ्तों या चंद महीनों से पिशावर में क़याम पज़ीर नहीं हैं बल्कि 10-12 साल से इस इलाके में रह रहे हैं, और ये वो लोग हैं जो अफ़गानिस्तान में रूसी इस्तेमार के तसल्लुत और मुसल्ला जारहियत के ख़िलाफ़ अफ़गान अवाम के जिहाद हुर्रियत में शमूलियत के लिए दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक बिलखसूस अरब मुल्कों से आए हैं और जिहाद के दीनी जज्बे के साथ जिहाद अफगानिस्तान में अमलन शरीक रहे हैं। ये अरब नौजवान अफगानिस्तान या हुकूमत पाकिस्तान पर बोझ नहीं बने बल्कि उन्होंने अपने ममालिक से जिहाद अफगानिस्तान के लिए बेपना माली इमदाद फराहम की है। इनमें सैकड़ों नौजवान मुख्तलिफ महाजों पर जाम शहादत नोश कर चुके हैं और हजारों माजूर हो गए हैं। इनमें से बहुत से अफराद आज भी तमाम खतरात से बेनियाज होकर अफगान मुजाहिदीन के मुख्तलिफ ग्रुपों के दरमियान इख्तलाफात को दूर कराने और अफगानिस्तान की तामीर नाव में मौसर किरदार अदा करने के लिए शबो रोज मसाई में मसरूफ हैं। अरब मुजाहिदीन के इन ग्रुपों का पाकिस्तान को, अरब हुकूमतों को और अमरीकी हुकूमत को शुरू से इल्म है, लेकिन फर्क सिर्फ ये पड़ा है कि जब तक इन मुजाहिदीन की जिद्दोजहद के कुछ सियासी मफादात अमरीका को भी हासिल हो रहे थे, इनका वजूद गवारा था। इन्हें अरब मुजाहिदीन के नाम से याद किया जाता था और इनकी इमदाद भी की जाती थी, लेकिन अब जबकि इन मुजाहिदीन के वजूद को अमरीका आलम इस्लाम में अपने अजाइम के हवाले से नुकसानदेह तसव्वुर करता है, अचानक वो दहशतगर्द करार पा गए हैं और उन्हें कुचलने के लिए अमरीकी हुकूमत के साथ अरब हुकूमतें और हुकूमत पाकिस्तान भी सरगर्म अमल हो गई है। जनाब वजीर आजम, जिहाद अफगानिस्तान के बारे में बजा तौर पर यह कहा जाता रहा है कि ये अफगानिस्तान की आज़ादी और इस्लामी तशख्स के तहफ़ के साथ साथ पाकिस्तान की सालमियत के तहफ़ की जंग भी है, इसलिए कि आजहानी सोवियत यूनियन का असल हदफ बलोचिस्तान के साहिल तक पहुंचकर गर्म पानी के समंदर और तेल के चश्मों तक रसाई हासिल करना था, और बिलाशुबा अफगान मुजाहिदीन ने इस रूसी अलगार के सामने लाशों की नाकाबले तस्खीर दीवार खड़ी करके पाकिस्तान की शिमाल मगरबी सरहद को हमेशा के लिए इस किस्म के खतरात से महफूज कर दिया है। पाकिस्तान की सालमियत की इस जंग में इन अरब नौजवानों का खून भी शामिल है और इस लिहाज से इनका शुमार हमारे कौमी मोहसिनों में होता है जिन्होंने किसी लालच और मफाद के बगैर जिहाद के दीनी जज्बे के साथ हमारी मिल्ली सालमियत की इस जंग में अपने मुकद्दस खून का नजराना पेश किया। सिर्फ यही नहीं बल्कि बैतुल मक़दस और फलस्तीन की आज़ादी की जिद्दोजहद में जिहाद की नई रूह फूंकने वाले और असर नौ मुसल्ला जिहाद फलस्तीन का आगाज करने वाले अरब नौजवान भी इसी जिहाद अफगानिस्तान के फैज़ याफ्ता हैं, और बोस्निया के मजलूम और बेबस मुसलमानों को जो गाजर मूली की तरह सर्ब दहशतगर्दों के हाथों कट रहे हैं, अगर किसी ने अमली मदद फराहम की है और वहां पहुंचकर किसी हद तक उनके दिफा का बंदोबस्त किया है तो वो यही अरब नौजवान हैं जो एक अरसे तक पिशावर में गैर कानूनी तौर पर मुकीम रहे हैं और मुख्तलिफ हीलों से बोस्निया पहुंचकर अपने मजलूम और लाचार मुसलमान भाइयों की ढाल बने हुए हैं। जनाब वज़ीर आज़म, चाहिए तो ये था कि हुकूमत पाकिस्तान इन अरब मुजाहिदीन को आला फौजी एजाजात से नवाजती और इनकी खिदमात को कौमी सतह पर खराज तहसीन पेश किया जाता, लेकिन हम एहसान फरामोशी और नाकदरी का किस कदर अजियतनाक मंजर देख रहे हैं कि अमरीका के तासुर का इजाला करने के लिए इन अरब मुजाहिदीन के सीनों पर दहशतगर्द का मेडल आवेजा कर दिया गया है। इन्हें जबरन पाकिस्तान से निकालकर उनके सियासी मुखालिफिन की हुकूमतों के हवाले किया जा रहा है, जहाँ जेल तशद्दुद और अजियत रसानी का एक नया सिलसिला इन मुजाहिदीन के लिए अपने खौफनाक जबड़े खोले हुए है। जनाब वज़ीर आज़म, मुझे इन अरब मुजाहिदीन से ज़्यादा पाकिस्तान की फ़िक्र है
इन्हें आप मुजाहिदीन कहें या दहशतगर्द का खिताब दें, इनकी खिदमात और मिशन में इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। और वो जहां आनजहानी सोवियत यूनियन और डॉक्टर नजीबुल्ला की गोलियों का निशाना बनते रहे हैं, वहां अमरीका और उसके हवारी हुकूमतों की गोलियां भी उनके सीनों में इससे बड़ा सुराख नहीं कर सकेंगी। वो तो ईमान और जिहाद के जज्बात से सरशार हैं, आजमाइश की इस भट्टी में कुंदन बनकर निकलेंगे। लेकिन तारीख के इतने बड़े स्टेज पर पाकिस्तान के सीने को एहसान फरामोशी और मोहसिन कुशी के जिन तमगों से मुजयन किया जा रहा है, गलाजत की इन बदनुमा और बदबूदार दागों से हमारे सीनों को कौन साफ करेगा? जनाबे वजीर आजम, आपने अरब मुजाहिदीन के खिलाफ इस कार्रवाई का मकसद ये बताया है कि इससे अमरीकी तासुर का इजाला होगा, और आपको ये ब्रीफिंग भी शायद मुतल्लिका इदारों की रिपोर्टों के जरिए दी गई है। लेकिन इस गलत फहमी से भी आप जिस कदर जल्द निजात हासिल कर सकेंगे, मुल्क कौम के मफाद में होगा, इसलिए कि अमरीकी तासुरात और हुकूमत की ख्वाहिशात सिर्फ अरब मुजाहिदीन को पिशावर से निकालने तक महदूद नहीं है, बल्कि अब तक पाकिस्तान से अमरीका के जो मुतालबात और तकाजे बैन अल-अक़वामी प्रेस के रिकॉर्ड में आ चुके हैं, उनकी फहरिस्त बड़ी लंबी है, जिनमें से चंद एक का जिक्र यहाँ मुनासिब ख्याल करता हूँ। अमरीका बहादुर का मुतालबा है कि पाकिस्तान अपने एटमी प्रोग्राम को अमरीका की मुकर्रर करदा हदूद में वापस ले जाए और दिफाई मकासद के लिए एटमी तवानाई के हुसूल के जायज हक से कुल्ली तौर पर दस्तबरदार होने का ऐलान करे। अमरीका की मर्जी है कि पाकिस्तान अपनी दिफाई अफवाज में कमी करे और दिफाई अखराजात को इस दायरे तक महदूद कर दे जहां इसके लिए भारत की बालादस्ती को कबूल करने के सिवा कोई चाराकार न रहे। अमरीका चाहता है कि इस्लामी जमहूरी पाकिस्तान का इस्लामी तशख्खुस खत्म करके इसे एक सेकुलर जमहूरिया की हैसियत दी जाए। अमरीका की ख्वाहिश है कि पाकिस्तान में निफाज़े इस्लाम के अमल को ख़त्म कर दिया जाए, निफाज़े इस्लाम की जद्दोजहद करने वाली जमातों को फ़िरका वाराना करार देकर खिलाफ कानून करार दे दिया जाए और कादियानियों के बारे में आईनी और कानूनी इकदामात को वापस लिया जाए। अमरीका का पाकिस्तान से तकाजा है कि वो कश्मीर के बारे में अपने मौकिफ में लचक पैदा करे ताकि वादी कश्मीर को एक खुद मुख्तार मुल्क करार देकर वहाँ अमरीका का एक बड़ा फौजी अड्डा कायम किया जा सके, जो चीन, जापान, भारत, पाकिस्तान और वस्ती एशिया के दरमियान अमरीकी मफादात और मकासद का निगहबान हो। अमरीका की मर्जी यह है कि पाकिस्तान अपना पूरा असर व रसूख अफगानिस्तान में एक मुस्तहकम और नजरियाती इस्लामी हुकूमत के क्याम को रोकने के लिए इस्तेमाल करे और अफगानिस्तान में खाना जंगी और इंतशार की फजा कायम रखने के लिए इस्लामाबाद मुसलसल किरदार अदा करता रहे। अमरीका बहादुर की मंशा यह है कि वस्ती एशिया की नौ आज़ाद मुस्लिम रियासतों को अमरीका के जेर असर लाने के लिए पाकिस्तान एक वफादार एजेंट का किरदार अदा करे। अमरीका बहादुर मशरिक़ वुस्ता के मुख्तलिफ ममालिक में उभरती हुई इस्लामी तहरीकात को इस खित्ते में अपने मफादात और इसराइल के मुस्तकबिल के लिए ख़तरा महसूस करता है और उसकी तमन्ना यह है कि इन तहरीकात को सबोताज करने और कुचलने के लिए पाकिस्तान इस खित्ते की अमरीका नवाज हुकूमतों के साथ भरपूर तावन करे। जनाब वज़ीर आज़म, ये अमरीकी ख्वाहिशात और तासुरात का एक सरसरी खाका है और इन तमाम ख्वाहिशात की तकमील करके ही आप अमरीका बहादुर से ये तवक्को रख सकते हैं कि वो पाकिस्तान को दहशतगर्द मुल्क करार देने की धमकी पर नज़रसानी करे, वरना इनमें से किसी एक मसले पर आपका अड़ जाना पाकिस्तान को दहशतगर्द मुल्क करार दिलवाने के लिए काफ़ी है। जबकि इन तमाम तासुरात के इजाले के बाद भी इस अमर की जमानत नहीं है कि अमरीकी वजारत खारजा का जनूबी एशिया डेस्क उस वक्त तक पाकिस्तान के हवाले से अमरीकी ख्वाहिशात और तासुरात की एक नई फहरिस्त तैयार नहीं कर चुका होगा। इसलिए अगर आपकी हुकूमत ने अमरीका के तासुरात के इजाले की मुहिम का बीड़ा उठाया है तो मेरी आपसे गुजारिश है कि इसकी आखिरी हद तक का भी अभी से तयन कर लें, क्योंकि एक सियासी कारकुन की हैसियत से मेरा तजर्बा ये कहता है कि पाकिस्तान की राय आम्मा इन हकायक से पूरी तरह बाखबर ना होने के बायस अभी तक गुमगु की कैफियत में है, लेकिन ये कैफियत ज्यादा देर तक कायम नहीं रहेगी और राय आम्मा के बेदार होने पर आप पीछे की तरफ मुड़कर देखेंगे तो आगे जाने के साथ साथ पीछे हटने के दरवाजे भी आप पर बंद हो चुके होंगे और आपकी हुकूमत अपनी अमरीका नवाज पॉलिसियों के साथ इबरत सराय दहर है और हम हैं दोस्तों का मिसदाक बन चुकी होगी। जनाब वज़ीर आज़म, मुझे एहसास है कि अपने जज्बात के हाथों मजबूर होने की वजह से अंदाज़े बयान को तलखी की आमेजिश से महफूज नहीं रख सका। इस पर आन जनाब से माजरत खा हूँ और एक बार फिर ये इस्तेदा करता हूँ कि एक बाशऊर मुसलमान और मुहिब वतन पाकिस्तानी की हैसियत से इन हकायक का जायजा लें और ऐसे किसी इकदाम से गुरेज करें जो कि अंजामेकार आपके लिए, पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तानी कौम के लिए बेवकारी और बदनामी का बायस साबित हो। बेहद शुक्रिया। वस्सलाम। अबू अम्मार जाहिद अल राशिदी, चेयरमैन वर्ल्ड इस्लामिक फोरम, खतीब मरकजी जामे मस्जिद गुजरावाला। अबू अम्मार जाहिद अल राशिदी कहते हैं कि ये बात तो बदी है कि वस्ती एशिया की ये आज़ादी जिहाद अफगानिस्तान की रहीन मेहनत है
لیکن یہ بھی واضح حقیقت ہے کہ روس نے اس خطے میں آزادی کے نام پر وہی کھیل کھیلا ہے جو اس سے قبل برطانیہ، فرانس اور ہالینڈ اپنے زیر تسلط مسلم ممالک کو آزادی دیتے وقت کھیل چکے ہیں، کہ ان ممالک پر آزادی کا لیبل لگ جائے لیکن ان کا نظام اور حکمران طبقے وہی رہیں جو استعماری قبضے کے دوران تھے۔